तो गाइस हमको एक और वाटरफॉल दिखता हुआ। तो देखो भाई, यहाँ से 10 किलोमीटर की यात्रा और बाकी है बाबा केदार के लिए। एंड यहाँ पे बहुत प्यारा हटा वाटरफॉल हमें दिखता हुआ। And वो वाटरफॉल भी यही नहीं तो नीचे भी जा रहा है, ये देखो। एंड ऊपर से आता हुआ ये वाटरफॉल बड़ा ही प्यारा एंड सुंदर दिख रहा है। देखो भाई, एक नंबर। यहाँ से 10 किलोमीटर की चढ़ाई और बाकी है। देखो हम भीमबली पे आ गए फिलहाल। तो यहाँ से 10 किलोमीटर की चढ़ाई और भी बाकी है। तो देखो ऐसे ही कुछ प्यारे से छोटे मोटे क्लिप्स आपको बीच बीच में देखने को मिलेंगे, मतलब मेरे वाले यूट्यूब चैनल को देखने को मिलेंगे। एंड अगर आपको बड़ा ब्लॉग देखना है तो भी मैं पोस्ट कर दिया हूँ, तो प्लीज़ आप उसको भी चेकआउट करना।